ओके जी। बच्चे हो गए 98 वाले 98.4 98.2 साधना गुप्ता 98.2 डी में और इधर आ गया मैम नाल होगा जी। ओंकार का मैम देखियो जी। भाई पीछे आ जाते ना सारे, आ जाते। थोड़ा थोड़ा पीछे आ जाओ। सिमरप्रीत नाल नाल मैम जी थोड़ा बजे सानू पता ही नहीं चलना है केड़ा है जिन्होंने रिजल्ट बनाया है। स्माइल करके बच्चे स्माइल। रुक जाओ बच्चे, इधर देखो बच्चे, इतने सामने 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 बेटे। नेक्स्ट बॉल कौन? हाँ जी दृष्टि जा रही है। वंशिका आइडिया देने वाली हूँ, खत्म हो जाए जरा। बच्चे धीरे। दो मैडम दो। लो थैंक यू सो मच। ये बुके मैडम एक मिनट बच्चे फोटो बेटा मूड पिक्चर शोर शुरू पा के, ठीक है थोड़ा थोड़ा हो विक्ट्री बना दो, विक्ट्री बना दो सारे। रंग रोड़ा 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 जंप मार दो एक बार। जंप जंप वाले काम नहीं बेटा। एक साइड खुशी का देखा। एक बंदा बोले 1 2 3 पे वोटिंग करते सारे बोले 1 2 3। अच्छे तरीके ना, अच्छे तरीके ना बुके थले रख के, बुके थले रख के जोर लागे यार एक बारी बोलो भाई दोबारा 1 2 3। एक बार फिर लगता खुशी नहीं हुई। अच्छे तरीके ना यार पागल रोड़ा बोलो भाई 1 2 3। दूसरे एक बंदे ने मुंह खुला दी कराओ यार दोबारा यार 1 2 3। चलो बच्चों भाई बोलो 1 2 3। ओए ਹੁਣ ਵਧੀਆ ਹੈ। I should say thank you to you. Really. God bless you. God bless you. You always bring laurels to your family. कौन से सब्जेक्ट में कितने नंबर हैं? केमिस्ट्री में 99, फिजिक्स 99, मैथ्स 99 एंड देन देयर इज इंग्लिश 99, ऑप्शनल 100। नहीं आपने मेडिकल रखा था जहाँ? नॉन मेडिकल में। और कितनी मेहनत की आपने, कैसा लग रहा है आपको? मेहनत तो मतलब की है और मतलब अभी तो प्री बोर्ड्स के बेसिस पे है, मैं बोर्ड्स जाते हैं शायद और भी खुशी होती है क्योंकि वो एक्चुअली हमारे ट्रू पोटेंशियल को दिखाता। पर अभी मतलब मैं खुश हूँ बहुत ज़्यादा और फैमिली टीचर्स खुश हैं बस। और आगे जाके क्या क्या करने का इरादा है? बड़े होकर क्या बनने का इरादा है? एक्चुअली आई एम
आई एम काइंड ऑफ मूव विद द विंड पर्सन। मैं इतना सोचा नहीं, अभी तो इंजीनियरिंग अच्छे कॉलेज से IIT मोस्ट इसेंशियली आई थॉट अबाउट। जैसे आप बोल रहे हो कि पेपर नहीं हुए या कि मतलब सही में पोटेंशियल नहीं पता चली, तो क्या कैसे फील कर रहे हो कि पेपर होने चाहिए थे? आपको क्या लग रहा है? पेपर तो होने ही चाहिए थे एक्चुअली क्यों। और बाकी प्री बोर्ड्स तक तो हमने पूरी तैयारी कर ही ली थी। आई एम ओके नाउ। मैम टीचर्स और पेरेंट्स की तरफ से कैसे सहयोग मिला? जैसे ऑनलाइन क्लासेस थी। वेरी सपोर्टिव, वेरी सपोर्टिव। वंशिका गुप्ता, कुंदन विद्या मंदिर। और कौन से आपने सब्जेक्ट कौन सा रखा था और कितने % मार्क्स आए आपके? कॉमर्स 98.4। कैसा फील हो रहा है? जैसे नंबर आपके अच्छे नंबर आए हैं, कैसा लग रहा है? अच्छे नंबर आए, बहुत अच्छे नंबर। मेहनत कितनी की थी? मेहनत करी थी, पहले 2 सालों में तो काफी करी थी, बट इस साल थोड़ी सी कम थी। टीचर्स और पेरेंट्स की तरफ से कैसे सहयोग मिला? अच्छा लग रहा है। सहयोग कैसा मिला? जैसे ऑनलाइन क्लासेस थी, काफी डिफिकल्ट था, पहली बार ऑनलाइन क्लासेस थी, हाँ जी। तो कैसे सपोर्ट रही है? अच्छी रही है, थोड़ा पढ़ना मुश्किल होता है ऑनलाइन क्लासेस में, बट जो हो गया अच्छा, अच्छे के लिए हुआ। और आगे जाके क्या बनना चाहते हो आप? I'll do an MBA. MBA। ठीक है। % मार्क्स आए? My name is Drishti Jain. My percentage is 97.6. I am humanities topper in Kundan Vidya Mandir. कैसा फील हो रहा है? जैसे नंबर आए हैं, कितनी मेहनत की थी? मेहनत तो बहुत की, ये साल ही ऐसा था कि सब कुछ घर में था, मतलब बहुत एफर्ट्स बहुत करने पड़े। टीचर्स ने भी बहुत हेल्प किया और बहुत अच्छा फील हो रहा है अब। जैसे ऑनलाइन क्लासेस थी, पहली बार ऐसा हुआ कि स्कूल में नहीं आए, तो क्या कितनी सपोर्ट मिली? मतलब कैसे पढ़ाई की आपने? बहुत टीचर्स की साइड से भी बहुत सपोर्ट थी, पेरेंट्स की साइड से भी थी, सब कुछ था। कोई प्रॉब्लम होती थी, यू कैन एनी टाइम कॉल एनी टीचर टू आस्क एनीथिंग। बहुत बहुत ज़्यादा कन्वीनियंटली सब कुछ हैंडल किया टीचर्स ने भी, और सब बहुत अच्छा। लग रहा था कि आपको पेपर होंगे या लग रहा था कि नहीं होंगे? पहले तो था कि होंगे, जिस हिसाब से न्यूज़ वगैरह थी। 10th के कैंसिल हो गए पर 12th के नहीं हुए थे, तो उस टाइम था कि होंगे, पक्का होंगे। बट फिर धीरे धीरे जब कैंसिल हुए तो फिर खुशी भी हुई, थोड़ा दुख भी था कि पेपर्स में जितना मेहनत आप कर सकते हो, अपने एफर्ट से जितने मार्क्स ला सकते हो, आप उतने नहीं कर पाओगे आप, तो आपको एवरेज ही मिलेगा एक। तो मतलब कैसा देखते हो कि पेपर होने चाहिए थे आपके हिसाब से? हाँ, होने भी चाहिए थे, ठीक है, बट अब तो आगे जाके क्या बनना चाहते हो आप बड़े हो? मैं आर्ट्स की फील्ड में जाना चाहती हूँ। बैचलर्स इन फाइन आर्ट्स आई वांट टू डू, इन फाइन आर्ट्स आई वांट टू डू। रिजल्ट है CBSE +2 का, क्या आपके स्कूल में क्या रिजल्ट है? हमारे स्कूल का बहुत अच्छा रिजल्ट रहा। नॉन मेडिकल में हमारी बेटी जो है 1 स्कोर उसके 99.2% आए हैं, और शायद ये पिछले 10 सालों का रिकॉर्ड तोड़ा है उसने नॉन मेडिकल के परसेंटेज का। एंड बाकी भी अच्छे हैं हमारे, 98.6 मेडिकल में हैं, एंड 98.4 कॉमर्स में हैं, एंड 97.6 ह्यूमैनिटीज़ में है। मैं इस बार स्कूल के लिए कितना मुश्किल रहा होगा रिजल्ट लाना, क्योंकि ऑनलाइन सब कुछ था, कोविड था, पेरेंट्स का भी प्रेशर था, कैसा होगा? स्कूल के लिए मुश्किल ज़रूर था, लेकिन CBSE की गाइडेंस बहुत अच्छी थी और उन्होंने पल पल पे हमें गाइड किया, एंड वी आर वेरी ग्रेटफुल टू CBSE कि उन्होंने हमें बड़े अच्छे तरीके से गाइड करके आज ये रिजल्ट निकाला है, एंड बच्चे बहुत खुश हैं इस रिजल्ट से। उम्मीद थी, क्योंकि जब हमने देखा कि जैसे उन्होंने बोला कि 10th का 30% लगाना है और 11th का 30% और 40% 12th का था, तो जब हमको लगता था कि जब वो तीनों क्लासेस का बना के करेंगे तो रिजल्ट अच्छा आएगा, क्योंकि बच्चे 10th में और 11th में मेहनत करी है उन लोगों ने। तो 12th में अगर वो पेपर नहीं दे सके, लेकिन बाकी ऑनलाइन वगैरह पेपर्स दिए थे और कईयों ने ऑफलाइन भी दिए थे, तो उम्मीद थी कि अच्छा रिजल्ट आएगा ये।